कोई दीवाना कहता है, कोई पागल समझता है। झाड़ू पड़ जाए बेटा गलत जगह, मोर बढ़ाते क्या मोर तेरा। नमस्कार जी, मैं मफलर मैन बोल रहा हूं जी। पहले इन्होंने जी धरना बैन कर दिया, फिर इन्होंने पॉर्न बैन कर दी। मुझे लगता है जी जो सरकार है ये चाहती नहीं है आदमी किसी भी तरीके से खड़ा हो। गलत तो नहीं कह रहा हूं जी, है। वैसे आजकल देश की हालत सही नहीं है जी। सिर्फ दो माओं की बात हो रही है, पहली है सुषमा और दूसरी है जी राधे माँ है। वैसे कैमरे के पीछे भी मेरे साथ विश्वास है। विश्वास है तो कैमरे के पीछे, ये देखिए कैमरा हिला रहा है, ये भी है पॉर्न बैन का असर है। मैं एक चीज कहना चाह रहा हूं जी, विश्वास, अगर तेरे सामने राधे माँ आ जाए और तेरे को एक सवाल पूछना हो, वो क्या सवाल होगा सबको बता दे आज, हैं? नहीं, विश्वास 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 विश्वास, मैं क्या कह रहा हूं तेरे को, ऐसे ना कपड़ों पे नहीं जाते माओ के, लाल कपड़े पहने। कोई और पर्सनल सवाल पूछना हो, वो क्या होगा ये बता दे। बस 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 मैं बताऊं, तेरे ऊपर ये केस वेस हो रहे हैं ना, इसी वजह से हो रहे हैं। वैसे मुझे क्या लगता है कि राधे माँ जो है ये माता की चौकी पे नहीं, पुलिस की चौकी पे बैठती थी, क्योंकि इतना लाल तो आदमी को पुलिस ही कर सकती है। गलत तो नहीं कह रहा जी? बस कर, अब शुरू करते हैं राधे माँ के बारे में कुछ बढ़िया बढ़िया कर देंगे। धमाका मच जाना चाहिए, वायरल बन जाना चाहिए, हर जगह धरना दे देंगे, राधे माँ के लिए धरना दे देंगे। तैयार है? हाँ तो कर दे, गर्दन लाके। आई लव यू बेबी।